विसर गईया रावां वे केड़े पासे जाइए सजना सारियां विसर गईया रावां वे क्लीन केड़े पासे क्लीन कर दिया है जाइए अपना फ्रिज, सजना बाहर से भी और अंदर से भी। हर चीज़ साफ अच्छी लगती है। मैं इधर उधर की बातें नहीं करती, चुगली नहीं करती, मैं अपने खाली अपने घर को साफ सुथरा करने में ध्यान देती हूँ। हेलो गाइस, आपको पसंद आए मेरी वीडियो तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना।